الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وقال الله تعالى قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم. تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں, بے شمار درود و سلام نازل ہو اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ پر اور آپ کے آل و اصحاب پر اور آپ کے متبعین پر. اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ رمضان المبارک کا مہینہ اور عید الفطر امن و امان کے ساتھ گزر گئے. اللہ رب العالمین سے دعا کریں کہ رمضان کے مہینے سے جو زادِ راہ ہمیں نصیب ہوا ہے ہمیں اس کی حفاظت کی اللہ توفیق عطا فرمائے. میں نے قرآن مجید کی دو مقامات سے دو آیتوں کے ٹکڑے پڑھے ہیں. ان دونوں آیات میں نوجوانوں کا ذکر ہے. پہلی آیت جو میں نے پڑھی ہے وہ سورۃ الکہف کی ہے. سورہ کہف میں نوجوانوں کا ذکر ہے. ایک لمبا واقعہ ہے جس کا اس وقت تفصیل کا موقع نہیں ہے. گھر جا کر وقت نکال کر سورۃ الکہف کی تلاوت کریں اور اس کا ترجمہ و تفسیر پڑھیں تو معلوم ہوگا کہ اس سورت میں اللہ تعالیٰ نے کیا کیا ہدایات بیان کی ہیں, کیا واقعات بیان کیے ہیں, کیا نصیحتیں فرمائی ہیں اور کیا کیا عبرتیں ہم مسلمانوں کے لیے اس سورت میں ہیں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ چند نوجوان ہیں جو اپنے رب پر ایمان لائے اور ہم نے ان کی ہدایت میں ترقی عطا کی. اور دوسری آیت جو میں نے پڑھی ہے اس میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ذکر ہے. جب انہوں نے بت خانے کے بتوں کو توڑا تھا اور قوم پلٹ کر واپس آئی تھی اور سب لوگ پریشان تھے کہ یہ کس نے کیا, تو ان لوگوں میں سے کچھ لوگوں نے کہا کہ ہو نہ ہو یہ اسی نوجوان کا کام ہے جس کو ابراہیم کہتے ہیں. قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له ابراہیم, جس کو ابراہیم کہتے ہیں اسی نوجوان کا کام ہو سکتا ہے. نوجوان کسی بھی قوم کی ریڑھ کی ہڈی ہوتے ہیں. نوجوان قوم کا نہایت قیمتی سرمایہ ہوتے ہیں. نوجوانوں کی اسلام میں بڑی اہمیت اور فضیلت ہے. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وشاب النشا فی عبادت اللہ. یہ ایک لمبی حدیث کا ٹکڑا ہے جس میں قیامت کے احوال بیان کیے گئے ہیں. جس وقت کوئی سایہ نہیں ہوگا تو عرش کا سایہ ہوگا.
उस वक्त जो लोग उस साए के नीचे होंगे, जिन्हें वो साया नसीब होगा, उनमें से एक वो नौजवान होगा जिसने अपनी जवानी का वक्त अल्लाह ताला की इबादत और इताअत में गुजारा हो। तो इबादत गुजार और इताअत गुजार नौजवान की ये फजीलत है कि उसे क़यामत के दिन अर्शे इलाही का साया नसीब होगा। इसी तरह एक और हदीस है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, शबाब का कबल हरमिक, जवानी को गनीमत समझो बुढ़ापा आने से पहले। बुढ़ापा जब इंसान को आता है तो अक्सर लोगों को बहुत सारे अमराज लाहिक होते हैं, जिस्म कमज़ोर होता है, वो ताकत नहीं होती जिस्म में जो जवानी में होती है। इसलिए जवानी में जो आदमी भाग दौड़ कर सकता है वो बुढ़ापे में नहीं कर पाता। ये हम सब लोगों का मुशाहिदा है और हम खुद खुद अपने ऊपर भी इसको देखते हैं। इसी तरह एक और हदीस में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत का जिक्र किया है और फरमाया कि कुछ सवालात ऐसे होंगे जो हर आदमी से किए जाएंगे और जब तक वो उनका जवाब नहीं दे लेगा तो एक कदम आगे नहीं बढ़ सकता। उन सवालों में से एक सवाल है, वो आज शबाबी ही फी मा अबला, हमने तुम्हें जवानी अता की थी, जवानी का वक्त कहाँ गुजारा? ये जवान लोगों से सवाल होगा जिन्हें अल्लाह ताला ने जवानी दी, ताकत दी, कुव्वत दी और जवानी की नेमत से सरफराज किया। नौजवानों की बड़ी अहमियत है, नौजवानों को अपनी जिम्मेदारियां समझने की ज़रूरत है। हमारा मुआशरा जिन हालात से इस वक्त गुज़र रहा है, इसमें सबसे ज़्यादा ख़राबी हमारे नौजवानों में है, वो लड़के हों या लड़कियां हों। जो नौजवान दीनदार हैं, साले हैं, नेक हैं, उनकी जिम्मेदारी बनती है कि वो उन बदचलन और बुरे नौजवानों की इसलाह की फ़िक्र करें और माँ बाप भी अपने बच्चों की इसलाह की फ़िक्र करें, घर में अपने बच्चों की अच्छी तरबियत का एहतमाम करें और उन्हें दीनदार बनाएं, साले और नेक बनाएं, ताकि वो औलाद उनके लिए सदक़ा जारिया हो सके। तो नौजवानों की बड़ी ज़िम्मेदारी है। शुरू इस्लाम से और आज तक फितनों का दौर रहा है, आजमाइशों का दौर रहा है। सहाबे कराम रिदवानुल्लाह अलैहिम अजमईन की तारीख को आप पढ़ेंगे तो उस दौर में भी आपको बहुत से फितने मिलेंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद ही एक बड़ा फितना खड़ा हुआ कि कुछ लोगों ने ज़कात देने से इनकार कर दिया। खलीफ़े अव्वल अमीरुल मोमिनीन हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रदियल्लाहु ताला उन्होंने बहुत सख्त फ़ैसला लिया और ये फैसला लिया कि मैं इन लोगों से जो ज़कात देने का इनकार कर रहे हैं जंग करूँगा और एक रस्सी भी अगर ज़कात में निकलती है तो उसे वसूल करूँगा। और किया उन्होंने। अगर वो उस वक्त उस फितने को न दबाते तो उम्मत में आज तक मानियीन ज़कात को लेकर एक बड़ा फितना होता। तो फितने हर दौर में रहे हैं। सहाबे किराम रिदवानुल्लाह अलैहिम अजमईन के आखिरी दौर में बहुत सारे फितने पैदा हुए। खवारिज का फितना पैदा हुआ, खारजी लोग, हज़रत अली रदियल्लाहु ताला अन्हु, हज़रत मेरे मुआविया रदियल्लाहु ताला अन्हु, इन दोनों के दरमियान कुछ मसाइल को लेकर इख्तलाफात थे। इन्हीं दोनों हजरात की जमातों में से खवारिज निकले और इतनी सख्त गुमराही का शिकार हुए कि कुरान मजीद से दलील लेकर अमीरुल मोमिनीन हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पर भी कुफ्र का फतवा लगाया और हजरत मीरे मुआविया पर भी कुफ्र का फतवा लगाया।
कहा ये दोनों काफिर हैं, इन्होंने आपस में सुलह के लिए हकम बनाया है और हकम तो अल्लाह है, इनिल हुक्मु इल्ला लिल्लाह। पुरानी मजीद की शायद से दलील लेकर और फितना बरपा कर दिया, एक अलग जमात बन गई। हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उनसे जिहाद किया और जब तक एक एक खारजी खत्म नहीं हो गया उन्होंने दम नहीं लिया। जंगे नहरवान के नाम से ये वाकया तारीख में मौजूद है। तो खवारिज का फितना था। कुरान करीम से दलील, जबकि अल्लाह ताला खुद मुसलमानों को अपने तनाज़े में, यानी जिन मामलात में तनाज़ा हो उनमें हकम मुकर्रर करने का हुक्म देता है, हकमम मिन अहलिही व हकमम मिन अहलिहा, मियाँ बीवी के दरमियान झगड़ा हो जाए और मामला निपटने को ना आए तो एक हकम बीवी के घर वालों की तरफ से और एक शोहर के घर वालों की तरफ से मुकर्रर करो और वो फैसला करें। तो कुरान मजीद की आयात से भी गलत इस्तेदलाल करके गुमराही फैलती है, फितने पैदा होते हैं। तो खवारिज का फितना पैदा हुआ, इसके अलावा एतकादी गुमराहियों का फितना पैदा हुआ, कदरिया पैदा हुए, जहमिया पैदा हुए, मोतज़िला पैदा हुए, मुर्जिया पैदा हुए, ये मुख्तलिफ फ़िरकों के नाम हैं जो हजरात सहाबे इकराम के मनहज व मसलक से हटकर अलग नज़रिया कायम करके एक फ़िरका बने। उनमें से बहुत से ख़त्म भी हो गए और कुछ बाकियात मौजूद भी हैं। इसी तरह आज के दौर में भी बहुत सारे फितने हैं। उनमें एक बड़ा फितना इनकार हदीस का फितना है कि हमारे लिए बस कुरान करीम काफ़ी है, हदीस की ज़रूरत नहीं है। हदीसें 250 साल के बाद लिखी गई हैं इसलिए ये एतबार के लायक नहीं है। एक साहब कहते हैं कि ये तारीख का एक ज़खीरा है, इनसे दीन नहीं लिया जा सकता, दीन सिर्फ कुरान से लिया जाएगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को, आपके मनहज और तरीक़े को जो अहादीस में बयान किया गया है, जो कुरान मजीद की तफसीर और बयान है, उसी को लोगों ने अलग करने की कोशिश की और कुरान करीम की मनमानी तशरीह और मनमानी तफसीर अपनी अक्ल व शऊर से लोग करते हैं। ये गुमराही का शिकार है और बड़ा फितना है और पढ़े लिखे नौजवानों को ये अपना शिकार बनाते हैं। दुनियावी तालीम जिन नौजवानों ने हासिल की है और दीन की तालीम उनकी मामूली है या ज़ीरो है, उन्हें शिकार बनाते हैं, मौलवियों से नफरत दिलाते हैं, उलमा से दूर करते हैं कि इस मौलवी ने तो डोला गर्क कर दिया है, दीन को की लुटिया डुबो दी है मौलवियों ने, ये सब जुमले होते हैं। यानी अब दीन की तफहीम, दीन की तशरीह मिस्र लोग करेंगे, मौलवियों का काम नहीं है, उलमा का काम नहीं है। तो ये फितना है। इसी तरह इल्म से कोरे लोग, इल्मी और किताबी अपने आप को कहते हैं, इल्मी और किताबी होने का दावा करके और कहते हैं हम तो सिर्फ मुस्लिम हैं, किसी फिरके से हमारा ताल्लुक नहीं, और इस तरीके से लोगों को मुस्लिम के नाम पर गुमराह करने की कोशिश करते हैं। मेरे भाइयों और नौजवानों, इन तमाम फितनों को समझने और इनसे दूर रहने की ज़रूरत है और उसके लिए ज़रूरी है कि उलमाए किताब व सुन्नत से आप मुंसलिक रहें, जुड़कर रहें और उनसे दीन सीखते रहें, दीन की तफहीम हासिल करते रहें और इन फितनों से अपने आप को बचाते रहें। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हुक्म दिया है, या अय्युहल्लज़ीना आमनु खुदू हिदरकुम, ए ईमान वालो अपने आप को बचाओ, अपनी हिफाजत करो अपने दीन की, अपने ईमान की, अपने अकीदे की। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुसलमानों को हुक्म दिया है,
فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ, تم میں سے جو لوگ نہیں جانتے ہیں وہ اہل ذکر سے پوچھیں, ان سے سوال کریں. اہل ذکر سے مراد علماء ہیں, کتاب و سنت کا علم رکھنے والے علماء, ان سے آپ سوال کریں, ان سے پوچھیں. فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ, تو علماء سے سوال کرو, نہیں جانتے ہو تو پوچھو, اور پوچھنا یہ علم ہے, سوال کرنا علم ہے. تو میرے بھائیوں, علماء سے جڑ کر رہیں. اسی طرح علم دین حاصل کریں. آج لوگ کہتے ہیں کہ صاحب دینی مدرسوں میں سائنس کیوں نہیں پڑھائی جاتی ہے, دینی مدرسوں میں انجینئرنگ کی تعلیم کیوں نہیں ہوتی ہے, دینی مدرسوں میں طب اور میڈیکل کی تعلیم کیوں نہیں ہوتی, میتھمیٹکس کیوں نہیں پڑھایا جاتا. ایسے لوگوں کو جاننا چاہیے اور سمجھنا چاہیے کہ دینی تعلیم کے لیے جو مدارس قائم ہیں وہاں کتاب و سنت کی تعلیم ہوتی ہے, اور لوگوں کو کتاب و سنت کی تعلیم سے آراستہ کیا جاتا ہے جو آگے چل کر ممبر سنبھالیں, مسلح سنبھالیں, قوم کی رہنمائی کریں, انہیں دین کی باتیں سکھائیں, دین کی باتیں بتائیں. یہ حضرات کالجز میں جہاں انجینئرنگ کی تعلیم ہوتی ہے, جہاں میڈیکل کی تعلیم ہوتی ہے, جہاں اور سائنس کی تعلیم ہوتی ہے, وہاں دینی تعلیم کو کیوں داخل نہیں کرتے ہیں کہ یہاں جو لوگ پڑھ رہے ہیں وہ اسلام کے بارے میں کچھ سیکھ لیں, اسلام کی جانکاری حاصل کر لیں, اسلام کی بنیادی باتیں معلوم کر لیں. کیا ان کو ضرورت نہیں ہے؟ ڈاکٹر صاحب کو دین جاننے کی ضرورت نہیں ہے, انجینئر صاحب کو دین جاننے کی ضرورت نہیں ہے, ایک کالج کے لیکچرر کو دینی مسائل کا علم ہونا چاہیے, یہ ضروری نہیں ہے. یہ کیسی باتیں ہیں, کیسے فتنے ہیں اس دور کے, یہ مدارس کے خلاف سازش ہے. میرے بھائیوں, دینی مدارس اگر نہ ہو تو آج مسلمانوں میں جو کچھ تھوڑا بہت دین کا شعور ہے یہ بھی باقی نہیں رہے گا. اس لیے دشمن سازش کرتا ہے کہ ایسے مراکز تباہ کر دیے جائیں یا انہیں ختم کرنے کی کوشش کی جائے جہاں سے لوگ اسلام سیکھ رہے ہوں, اسلامی تعلیم حاصل کر رہے ہوں, دین کی شدھ بدھ حاصل کر رہے ہوں, ایسے مراکز کو ختم کیا جائے. تو دینی مدارس میں انگریزی پڑھائی جاتی ہے, دینی مدارس میں ہندی اور اردو پڑھائی جاتی ہے, دینی مدارس میں میتھمیٹکس بھی پڑھایا جاتا ہے, اور دینی مدارس کے بچے جب یونیورسٹیز میں جاتے ہیں تو کالج سے بارہویں کر کے جو یونیورسٹی میں پہنچتا ہے اس سے کہیں اچھے نمبر لے کر آتے ہیں, اس سے زیادہ ذہین ہوتے ہیں, یہ ہمارے مشاہدات ہیں. تو میرے بھائیوں, بات چل رہی تھی کہ نوجوان طبقہ دین حاصل کرے, دین سیکھے. میرے بھائیوں, فری میں بھی آج لوگ دین کی باتیں سیکھنے کے لیے تیار نہیں, یہ نہایت افسوسناک صورتحال ہے. مساجد میں تعلیم بالغان کے مراکز قائم کرنے چاہیے لوگوں کو, اور ہم نے دیکھا, ہم نے تو قائم کیا تھا, لوگ آتے ہی نہیں, کوئی فیس نہیں. ہفتے میں ایک دن آ جاؤ, ہفتے میں دو دن آ جاؤ, ایک گھنٹہ نکال لو, دین اور عقیدے کی باتیں سیکھ لو, غیر مسلموں کے اعتراضات کا جواب دینے کا شعور پیدا کر لو. باہر جا کر جب سوالات ہوتے ہیں تو وہاں منہ لٹکانا نہ پڑے, کم سے کم کچھ سیکھنا چاہیے, جانکاری حاصل کرنی چاہیے. ہم نے کئی مساجد میں سلسلہ شروع کیا تھا کئی برس پہلے, خاموش ہو کر پھر بیٹھ گئے کہ نوجوان آئے, قرآن نہیں پڑھنا جانتے تو قرآن پڑھ لیں, اردو زبان نہیں آتی تو اردو سیکھ لیں, دینی مسائل سیکھ لیں,
अकीदे तौहीद के मसाइल सीख लें, लेकिन लोग आने को तैयार नहीं। कोई फीस नहीं, कोई चार्ज नहीं। और अगर ये मालूम हो जाए कि दुकान पर ग्राहक को बेवकूफ बनाने की महारत हासिल करने के लिए फलां जगह एक घंटे की ट्रेनिंग हो रही है और एक क्लास का 5,000 रुपये फीस है, तो वहां आदमी जल्दी से पहुंच जाएगा। एक घंटे का 5,000 भी पे करेगा और वहां से बेईमानी के हुनर सीख कर आएगा कि किस तरीके से मैं ग्राहक को बेईमानी के साथ मुतासिर कर सकूं। ये सब दुनिया में हो रहा है और मुसलमान नौजवान इस बेरहरवी का शिकार हैं। नौजवानों, अपनी जिम्मेदारी को समझो। कल कयामत के दिन जब अल्लाह ताला ये पूछेगा वान शबाब ही फीमा अबला, तुम्हें हमने जवानी दी थी कहां गुजारी, कहां जाये कर दी, किस काम में लगाई, मेरे नौजवानों क्या जवाब देंगे, क्या जवाब देंगे? सोच लीजिए, अभी जिंदगी मौका है। और किसी को भी मेरे समीत ही मालूम नहीं है कि कब किसका आखिरी वक्त आ जाए, कब किसकी रुखसती का परवाना आ जाए, कब बुलावा आ जाए, कुछ नहीं पता। इसलिए मेरे भाइयों, अपनी जिम्मेदारियों को समझो। अल्लाह ने तो फरमाया था कुंतुम खैर उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तअमुरून बिल मारूफ व तनहौन अनिल मुनकर, तुम बेहतरीन उम्मत हो और तुम्हें इसीलिए बर्पा किया गया है कि तुम लोगों में अच्छाई की बातें फैलाते हो, बुराई से रोकते हो। ये फरीदा कब अदा करेंगे हम लोग? कब हमारी अपने शऊर में ये बात आएगी कि ये भी हमारी जिम्मेदारी है? और इस फरीदे की अदायगी से पहले जरूरी है कि दीन सीखे, क्योंकि अल्लाह ने फरमाया फालम अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लाह। लोगों, इल्म हासिल करो, जान लो कि अल्लाह ताला के अलावा कोई माबूद बरहक नहीं है। ला इलाहा इल्लल्लाह तो पढ़ लिया, लेकिन ला इलाहा इल्लल्लाह का माना क्या है, मफहूम क्या है, मतलब क्या है, इसका तकाजा क्या है, ये नहीं जाना। ये जानना जरूरी है। यही आयत कह रही है फालम अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लाह, बस जान लो, इल्म हासिल कर लो, अल्लाह के अलावा कोई माबूद बरहक नहीं। कितने नौजवान है जो मसाजिद में आ रहे हैं, और जितने मस्जिद में आ रहे हैं उससे कहीं ज्यादा मस्जिद के बाहर हैं। रमजान के महीने में भी हुल्लड़बाजी से बाज नहीं आए कौम के नौजवान। चौराहों पर, चौकियों पर, मोहल्लों के तख्तों पर रात रात भर बैठे रहे, न रोजे के, न नमाज के, न कुरान के, न तरावी के, कुछ नहीं। बस हम मुसलमान हैं, ये दावा है कि हम मुसलमान हैं, लेकिन अल्लाह और उसके रसूल से कोई ताल्लुक नहीं। नौजवानों, क्या हकीकत में तुम्हें अल्लाह ताला से मोहब्बत नहीं है? क्या हकीकत में तुम्हें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत नहीं है? क्या अल्लाह की ज़ात पर भरोसा नहीं रखते हो? क्या अल्लाह की किताब पर तुम्हारा ईमान नहीं है? कयामत के दिन पर ईमान नहीं है? मरने के बाद दोबारा उठाए जाएंगे, क्या इसको नहीं मानते हो? कब्र में सवालात होंगे, क्या इसको तस्लीम नहीं करते हो? ये बुनियादी अकायद हैं जो इस बात की तरफ हमें रागिब करते हैं कि हम बुराई के रास्ते को छोड़ें और अच्छाई के रास्ते को इख्तियार करें। कुरान करीम कहता है वलतकुम मिनकुम उम्मतुन यदउन इलल खैर व यअमुरून बिल मारूफ व यनहौन अनिल मुनकर व उलाइका हुमुल मुफ्लिहून। तुम में से एक ग्रोह, एक जमात ऐसी होनी चाहिए जो लोगों को अच्छी बातों की तरफ बुलाए और बुराई से रोके, अच्छाई की तरफ बुलाए और बुराई से रोके। यही हैं वो लोग जो कामयाब हैं।
दीन और दुनिया की कामयाबी चाहते हो तो इस फरीदे को अंजाम दो। वलतकुम मिनकुम उम्मतुन यदउना इलल खैर, खैर की तरफ बुलाना, भलाई की तरफ दावत देना और बुराइयों से रोकना। जो नौजवान मसाजिद में आ रहे हैं उनकी जिम्मेदारी है कि जो नौजवान मस्जिद के बाहर है उनको मस्जिद में लेकर आए, उनसे बात करें, उन्हें समझाएं। आज मुस्लिम मोहल्लों में जुए के अड्डे कायम हैं, मुस्लिम नौजवान शराब खोरी कर रहे हैं, सट्टेबाजी हो रही है, ताश के पत्ते खेले जा रहे हैं, जिनाकारी हो रही है, और हमारी बच्चियां, उनका हाल भी आपसे छुपा हुआ नहीं है। घरों का माहौल कितना खराब हो गया है। अब लड़की थोड़ी बहुत अंग्रेजी तालीम हासिल कर ले तो वो अपने आपे में नहीं रहती है, किसी को खातिर में नहीं ला रही। अगर उसका शौहर एक क्लास कम उससे पढ़ा हुआ है तो शौहर को खातिर में नहीं लाती। ऐसे वाकयात रात दिन सामने आते हैं। क्या हो गया हमारी बच्चियों को? हमने कैसी तरबियत की है अपनी बच्चियों की? क्या सिखाया है उनको? क्या पढ़ाया है? क्या बताया है कि वो ससुराल में भी अपने शौहर के साथ सुकून से नहीं है, अपनी सास के साथ सुकून से नहीं है, ससुराली घर वालों के साथ सुकून से नहीं रह रही है? उनको शिकायत है या इसको शिकायत है? क्या हो गया लोगों को? क्या सिखाया जा रहा है मेरे भाइयों? सोचो और करो। ये सारी चीजें हमारे अपने सोचने की, और हम सब जवाबदेह हैं। हर शख्स अपने घर का जवाबदेह है। कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसूलुन अन रईयती, तुम में का हर शख्स निगरा है, चरवाहा है, उससे उसके रेवड़ के बारे में, उसके मातहतों के बारे में पूछा जाएगा। अल्लाह ताला ने फरमाया वल्मुमिनून वल्मुमिनात बाअलुहुम औलियाउ बाद यामुरून बिल मारूफ व यनहौन अनिल मुनकर व युकीमून अस्सलाह व युतून अज़्ज़काह व युतीउन अल्लाह व रसूलह उलाइक सयरहमुहुम अल्लाह। मोमिन मर्द और मोमिन औरतें एक दूसरे के खैरख्वाह हैं। खैरख्वाही क्या है? सबसे बड़ी खैरख्वाही यह है कि हम अपने घर वालों को बुराई से बचा लें, अपने मातहतों को शिर्क व कुफ्र से बचा लें, बद अखलाकी से बचा लें, रज़ाइल अखलाक से बचा लें। सबसे अच्छी दावत यही है। तो अल्लाह ताला फरमाता है मोमिन मर्द और मोमिन औरतें एक दूसरे के खैरख्वाह हैं, एक दूसरे के दोस्त हैं। यामुरून बिल मारूफ, क्या काम करते हैं ये? यामुरून बिल मारूफ व यनहौन अनिल मुनकर व युकीमून अस्सलाह व युतून अज़्ज़काह व युतीउन अल्लाह व रसूलह। नमाज पढ़ते हैं, ज़कात की अदायगी करते हैं, अल्लाह और उसके रसूल की फरमाबरदारी करते हैं। उलाइक सयरहमुहुमुल्लाह, यही हैं वो लोग जिन पर अनकरीब अल्लाह ताला की रहमत का नुज़ूल होगा। तो मेरे भाइयों, अल्लाह ऐलान कर रहा है कि ये काम करो तो हमारी रहमत नाजिल होगी, ये काम करो तो हमारा करम तुम्हारे शामिल हाल होगा, ये काम करो तो हम तुम्हारी मदद करेंगे। और मेरे भाइयों, अल्लाह की मदद देखनी है तो ग़ज़वे बद्र पढ़ो। सीरत में ग़ज़वे बद्र सबसे पहला ग़ज़वा है, और उसमें नौजवान सहाबा के किरदार को पढ़िए। सीरत की किताबों में ग़ज़वे बद्र के पूरे अहवाल मौजूद हैं, और कुरान मजीद में भी थोड़ा सा जिक्र आया है। वलकद नसरकुमुल्लाहु बिबद्रिन व अंतुम अदिल्ला, यकीनन हमने तुम्हारी मदद की बद्र में जब तुम निहायत कमजोर थे। कितने कमजोर थे? 313 थे, पूरे हथियार भी नहीं थे, और वहां मुसल्ला हजार आदमी थे, मुखालिफीन हजार थे और मुसलमान 313 थे। तो ग़ज़वे बद्र को पढ़िए, और ग़ज़वे बद्र में नौजवानों के किरदार को पढ़िए। किन लोगों ने अबू जहल को कत्ल किया था? वो दो नौजवान ही तो थे। तो सहाबा किराम ने अपनी जवानी के वक्त में अल्लाह के दीन के लिए जो कुर्बानियां दी हैं उनको पढ़ना चाहिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
फरमाया बुइस्तु लिउतम्मिमा मकारिम अल-अखलाक, मैं तुम्हारे दरमियान बेहतरीन आदत और अखलाक को मुकम्मल करने के लिए भेजा गया, अच्छे अखलाक का मुजाहरा करें और नौजवान अपने इस्लामी किरदार को अदा करें। बातें बहुत सारी हैं, बाकी आइंदा इंशाअल्लाह अल्लाह ने ज़िंदगी की तो आइंदा बयान करेंगे। अकुल कौली हाज़ा व अस्तग़फिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन फस्तग़फिरूह इन्नहू हुवल गफूरुर रहीम।